हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियोज़ पे हम गोदरेज का फुल्ली स्मार्ट ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में बताने जा रहे हैं कुछ डिटेल्स। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये फुली स्मार्ट है और यहाँ पे बटन दिए गए हैं उसके। आप इसके इंटीरियर की लुक यहाँ पे इसके अंदर से देख सकते हैं और रोलर कोस्टर वॉश सिस्टम दिया गया है। आप इसमें आपको 10 इयर्स वारंटी दिया जा रहा है गोदरेज की तरफ से। और दोस्तों इसमें 7 kg तक का लोड आप इसमें दे सकते हैं दोस्तों। इको मोड इसमें दिया गया है दोस्तों और अप टू 44 लीटर्स वाटर आप इसमें बचा सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियोस को एंड तक देखते रहिए और इसके प्राइस के बारे में हम बताएंगे दोस्तों। अगर आपको इसी तरह वीडियोस देखना पसंद है, हमारे चैनल का भी रेड सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आप हमारा हर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। दोस्तों, साइड लुक इसका कुछ इस तरह का है, काफ़ी अच्छा लुक है इसका और इसका प्राइस 27,000 के आसपास है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।